Hello everyone. Once again, I'm Rupali on behalf of Dhaagaa, and today I'm here with very beautiful collection of clam dye modal sarees. ठीक है, सभी जो sarees होने वाली है, ये सभी जो है hand क्लैम डाई साड़ी है। मतलब ये क्लैम्पिंग करके इनको जो है डिफरेंट कलर्स में इनको जो है डाई किया जाता है। बहुत सुंदर लगता है। दीज आर काइंड ऑफ कंटेम्प्रेरी साड़ी एट दिस मोमेंट, ठीक है। एंड बहुत ज़्यादा पसंद आप सबको आ रहा है। सो बहुत सारे रिक्वेस्ट थे इस साड़ियों को फिर से रीस्टॉक करने के लिए। सो वी आर हियर एंड ऑल ऑफ दीज आर गोइंग टू बी ऑन प्योर मोडाल। एक चीज़ मैं इनको बताना चाहूँगी कि जो हमारा अजरक का जो मोडाल है, इसका बेसिकली फैब्रिक इज सेम, बट इनका जो है ट्रीटमेंट जो है एजो फ्री डाई में किया जाता है। दिस ऑल कलर आर नॉट नेचुरल डाई, क्योंकि आपको इस तरीके से इतने ब्राइट सुंदर सुंदर कलर जो है नेचुरल डाई में नहीं मिलते हैं। नेचुरल डाई में बहुत लिमिटेड कलर्स होते हैं। सो दिस ऑल आर एजो फ्री डाई होता है, ठीक है। ये एक डिफरेंस होता है। ओके, सो बुकिंग कैसे करना है? बुकिंग करना बहुत आसान है। कैसे करेंगे? आपको जो है स्क्रीनशॉट लेना है एंड मैं आज सारे साड़ियों की जो है नंबरिंग कर रखी है, ठीक है। सो यू हैव टू मेंशन द नंबर अलोंग विद द स्क्रीनशॉट एंड देन यू कैन प्लेस द ऑर्डर, ठीक है। यू कैन बुक योर साड़ी एंड व्हाट्सएप के थ्रू ही ले रहे हैं, बिकॉज दिस ऑल आर बहुत ज़्यादा पीसेज नहीं है। अगर आपको देखना है, आप हमारे वेबसाइट में भी मतलब देख सकते, चेक कर सकते, उसमें भी बहुत सुंदर सुंदर साड़ीज है। बट दीज आर अपार्ट फ्रॉम दो स्टॉक, ठीक है। ये डिफरेंट स्टॉक है। सो आप बिल्कुल चेक करिएगा एंड आपको जो भी पसंद है आप ले सकते हैं। सो आज हम बहुत जल्दी दिखाएंगे, क्योंकि साड़ियाँ बहुत सारी है, बहुत सुंदर है एंड आपको भी थोड़ा सा जल्दी बुकिंग करना होगा, ठीक है। क्योंकि सभी के लिमिटेड बहुत लिमिटेड क्वांटिटी है। किसी में 2 है, किसी में 3 है। इस तरीके से आज जो है लिमिटेड क्वांटिटी है। So, और एक चीज़ बताना चाहूँगी, इफ़ यू आर वॉचिंग आवर वीडियो फ्रॉम आउटसाइड इंडिया एंड इफ यू लाइक टू बुक एनी साड़ी फ्रॉम अस, येस यू कैन डेफिनेटली डू। यू हैव टू सेंड अस अ व्हाट्सएप मैसेज ऑन आवर प्रोवाइडेड नंबर, दैट इज 7897653873 एंड उसके बाद जो है आप बुक कर सकते हैं। हम आपको बता देंगे किस तरीके से आपको पेमेंट करना है। हम लोग जो है इंटरनेशनल शिपिंग भी करते हैं। शिपिंग का चार्जेस जो है आपको बेयर करना पड़ेगा, ठीक है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड देन। फर्स्ट साड़ी ऑफ टुडेज clam dye modal साड़ी is going to be this very nice magenta color साड़ी, ठीक है। magenta वाइन कलर की एक साड़ी है और बहुत ही gorgeous जो है इसमें ब्लॉकिंग की गई है। अगर आप पूरी साड़ी की अगर बात कहें, it has a nice blue color, pink color and very nice kind of sandalwood color is there in the lower panel में है। आंचल की अगर बात करें, आंचल has very nice floral pattern. All the sarees will have this kind of tissue, ठीक है। इसमें टिश्यू पल्ला रहेगा एंड हैंड एंड टसल्स विल बी देयर ऑल्सो। सभी में हैंड एंड टसल रहेगा। फैब्रिक की तो आपको बिल्कुल भी आपको सोचने की भी जरूरत नहीं है, बिकॉज दिस इज अ प्योर मोडल फैब्रिक एंड लाइक सॉफ्टेस्ट एंड बहुत ही कंफर्टेबल फैब्रिक होता है। फॉल इज ग्रेट, आपको डेफिनेटली आपको पसंद आएगा व्हेन यू विल गेट द साड़ी, ठीक है। सो दिस इज द फर्स्ट साड़ी, दिस इज साड़ी नंबर 1. Price for this particular saree is going to be 4200. Shipping is included in it for India, ठीक है। So 4200 number 1 saree. Next number 2, saree number 2. This is a ग्रे कलर साड़ी। ये ग्रे कलर की साड़ी है। इसमें जो है इस तरीके से टिश्यू पल्ला है एंड इस तरीके से इसका जो है आंचल जा रहा है 3 कलर कॉम्बिनेशन में। मैं थोड़ा सा दूर से शो करती हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख जाए, ठीक है। And the body has this kind of very nice vibrant color patterns. So सभी साड़ियों का जो है ना कलर पैटर्न्स बहुत सुंदर सुंदर है। So आपको देखिए, आपको जो पसंद है आप उसको ले सकते हैं। This is the second साड़ी, साड़ी number 2. You have to mention the साड़ी number while placing the order, क्योंकि क्लैम्प में क्या होता है, बहुत सिमिलर पैटर्न्स होते हैं। किसी में फ्लावर तो किसी में स्क्वायर, तो हम भी उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कभी कभी, ठीक है। तो इसलिए हमने नंबरिंग किया है आज। दिस इज साड़ी नंबर 2 एंड दिस इज द एंटायर लुक ऑफ द साड़ी। ब्यूटीफुल साड़ी। प्राइस ऑफ द साड़ी विल बी ओनली 4200. शिपिंग इज फ्री, ठीक है। ये इसका ब्लाउज पीस जाने वाला है एंड दिस इज द ब्लाउज पीस एंड दिस इज साड़ी नंबर 2. लेट मी शो यू 2, ठीक है। सो दिस इज सेकेंड साड़ी। मूविंग
फास्ट आपको दिखाऊंगी, लेकिन बहुत सुंदर सुंदर साड़ी है। आप देखिए, इत्मीनान से देखिए, मैं बहुत ज़्यादा नहीं भागूंगी, ठीक है। सो द नेक्स्ट साड़ी इज काइंड ऑफ दिस इज अ ब्लैक कलर, ब्लैक बेस के ऊपर एक साड़ी है एंड पल्ला ऐसे ही रहेगा सभी साड़ियों में। ग्रे, मजेंटा एंड काइंड ऑफ लैवेंडर कलर का, ये पिंक कलर का ये मिक्सचर है, लाइक ऑल द शेड्स आर देयर, ठीक है। 3 shades are there for the clamp and that is the entire body. I hope मैं आप सबको दिखा पा रही हूँ ठीक से the beauty of the साड़ी। and ये जो है ना, ये काफ़ी मतलब अच्छा लग रहा है obviously, and जो मैंने पहन, all the sarees are pretty, like I cannot, at least I cannot compare them because the sarees are so pretty. This is साड़ी नंबर 3, ठीक है। आपको जो पसंद आ रहा है, टेक अ स्क्रीनशॉट एंड मेंशन द साड़ी नंबर। दिस इज साड़ी नंबर 3। प्राइस इज अगेन सेम, इट्स ओनली 4200। दिस इज गोइंग टू बी द ब्लाउज पीस फॉर द साड़ी। दिस इज द इनिशियल ऑफ द साड़ी, ठीक है। साड़ी नंबर 4, दिस इज साड़ी नंबर 4। दिस इज अ काइंड ऑफ आई वुड से दिस इज काइंड ऑफ लिटिल teal kind of color but not towards very very green. This is on ग्रे एंड ब्लू को मिक्स करके ये कलर आता है, ठीक है। साड़ी नंबर 4, दिस इज गोइंग टू बी आंचल, ये इसका आंचल है एंड द बॉडी हैज सच ए नाइस मजेंटा एंड पिंक एंड मस्टर्ड येलो के साथ इसका बॉडी जाने वाला है। सच ए ग्रेसफुल साड़ी, बहुत सुंदर सुंदर साड़ी है। आपको जो भी पसंद आए आप बिल्कुल ले सकते हैं एंड जस्ट चेक आउट। सो दिस That's the way the saree will look. It's very very pretty साड़ी। आप इनके प्रोवाइडेड ब्लाउजेस के साथ जब पहनेंगे द लुक विल बी अमेजिंग, ठीक है। ये इसका ब्लाउज पीस जा रहा है, दैट्स द ब्लाउज पीस ऑफ द साड़ी। कलर इज वेरी वेरी डिफरेंट। आई होप कि आपको स्क्रीन में ठीक कलर आ रहा है, बट स्टिल यू हैव टू कीप लिटिल बिट ऑफ बफरिंग जोन, क्योंकि ऑब्वियसली जैसा कि मैं बोलती हूँ कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में कभी कभी कलर थोड़े से चेंज दिखाते हैं। नेक्स्ट साड़ी नंबर 5, दिस इज साड़ी नंबर 5। इसका जो बेस कलर है, इसका बेस कलर है थोड़ा सा ब्राउनिश और येलो कलर है, ठीक है। ब्राउनिश येलो कलर है, बहुत ब्राइट नहीं है येलो, ये ब्राउन कलर आप बोल सकते हैं, अर्दन ब्राउन येलो कलर आप बोल सकते हैं इसको। एंड दैट इज द आंचल पोर्शन एंड दैट्स द एंटायर बॉडी, ठीक है। ये इसका पूरा बॉडी है। ये भी बहुत सुंदर शेड है, आपको जो पसंद है आप उसको ले सकते हैं। You have to mention the number and you know बहुत सारे कलर बहुत सिमिलर है, सो आपको अगर एक नहीं मिला, किसी ने अगर बुक कर दिया है, यू कैन चेक फॉर द अदर ऑप्शंस आल्सो बिकॉज ऑल आर प्रिटी, दिस कलर्स आर रियली प्रिटी एंड बहुत सुंदर है, ठीक है। सो इस तरीके से ये नंबर कितना नंबर है, नंबर 5, यस। And the blouse piece for this particular saree will be, this is the blouse piece. This is saree number 5. Price for all the sarees are same today, 4200. Moving to another black color saree. This is saree number 6. This is saree number 6. That's the आंचल portion. ये इसका आंचल जा रहा है। बहुत सुंदर कलर ऑप्शंस आर लाइक अमेजिंगली प्रिटी, ठीक है। आपको जो पसंद आए आप उसको ले सकते हैं। बहुत स्मार्ट साड़ीज है, स्पेशली इफ यू आर वेयरिंग दिस साड़ी फॉर एनी पार्टी, एनी गेट टुगेदर, फॉर्मल इनफॉर्मल डजंट मैटर। आप इसको ऑफिस वेयर के लिए यूज कर सकते हैं। इफ यू लाइक यू कैन वेयर दिस साड़ी फॉर एनी स्मॉल गेट टुगेदर गैदरिंग, एनी पार्टीज। दे लुक स्टनिंग, टोटली लाइक वेरी डिफरेंट एंड स्टनिंग, ठीक है। सो दिस इज द वे द साड़ी विल लुक, ठीक है। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। कलर्स आर सो प्रिटी एंड द कलर्स आर मर्जिंग सो वेल विथ ईच अदर। देखा है आपको यहाँ पे लैवेंडर के साथ ये पिंक कलर जो है ये कितना अच्छे से मर्ज कर रहा है। बहुत सुंदर कलर्स है। एंड द ब्लाउज पीस फॉर दिस पर्टिकुलर साड़ी विल बी ब्लैक, ठीक है। ये ब्लैक में है, प्राइस वही सेम है। नेक्स्ट इज नंबर 7। दिस इज नंबर 7। जस्ट चेक आउट, जो पसंद है आप उसको ले सकते हैं। दैट साड़ी नंबर 7, ठीक है। एंड दैट्स द एंटायर बॉडी। आई जस्ट जल्दी जल्दी मैं आपको दिखा देती हूँ क्योंकि साड़ियाँ बहुत सारी है और बहुत सुंदर है। सो यू विल गेट अ प्लेंटी ऑफ ऑप्शन टुडे, ठीक है। आप किसी को अगर गिफ्ट करना चाहते हैं आपके लव वन को, सो दे विल डेफिनेटली दे विल चेरिश दिस काइंड ऑफ साड़ीज,
once they get it. अपने लिए तो ले ही सकते हो. That's the way the saree will look. Such a different looking saree, I would say. बहुत सुंदर. And this is saree number 7. Mentioning the saree number every time. Please listen carefully. You have to mention the saree number while making the booking. आपको जब booking करना है साड़ी का नंबर देना जरूरी है. Next साड़ी नंबर 8. This is another grey base के ऊपर एक साड़ी है. Still grey color है इसका, ठीक है. This kind of tissue पल्लव will be there and the color patterns are just amazing. ये एक जो है ना teal green, then this kind of violet kind of color and then this nice pink color. ठीक है, बहुत color pattern इसके बहुत अच्छे हैं. So just check out कैसा लग रहा है. ठीक है, that's the way the saree is going. बहुत सुंदर है and I hope कि आप सबको अच्छा लग रहा है. So the entire look of the saree will be something like this. Obviously I'm not justifying the look here. आप जब सब इसके provided blouse के साथ पहनेंगे, yeah, you can go for some stylish designer blouse along with this sarees also. बहुत सुंदर लगेगा, ठीक है. So this is saree number 8. That's going to be the blouse piece for this saree, ठीक है. Moving to saree number 9 now. Again another beautiful black. ब्लैक आप सबको बहुत पसंद आता है एंड वी हैव कपल ऑफ ब्लैक दिस टाइम. देखिए कौन सा आपको अच्छा लग रहा है. सभी सेम ही, ऑलमोस्ट अ लिटिल बिट ऑफ डिफरेंट. सो ये इसका टॉप पोर्शन है आज, और ये इसका जो है पूरे बॉडी का जो क्लैम्प है वो कुछ लेट मी शो यू प्रॉपरली. ये पूरे बॉडी का क्लैम्प है, ठीक है. ऊपर का जो कलर है ये एक काइंड ऑफ लैवेंडर कलर है, फिर मजेंटा है एंड देन काइंड ऑफ ग्रे इज देयर, ठीक है. दीज आर स्टाइलिश साड़ी डेफिनेटली, ठीक है. ये बहुत स्टाइलिश साड़ीज है एंड बहुत स्मार्ट लगते हैं, काफ़ी एलिगेंट लुकिंग साड़ीज है. सो दैट्स द वे द साड़ी विल लुक. द ब्लाउज पीस फॉर दिस पर्टिकुलर साड़ी विल बी, दिस इज द वेट. यस, दिस इज द ब्लाउज पीस और ये इनिशियल सेम है, पूरे बॉडी में सेम है. प्राइस इज अगेन सेम. मूविंग टू साड़ी नंबर 10. साड़ी नंबर 10 नाउ. ये भी अगेन एक ब्राउनिश जो है, एक ब्राउनिश कलर की साड़ी है. बहुत सुंदर है ये भी. जरा देखिए आप, बताइएगा ज़रूर कैसा लग रहा है, ठीक है. सो दैट्स द वे the entire साड़ी will be with this floral pattern, ठीक है. आंचल में अलग क्लैम्प होता है, बॉडी में अलग क्लैम्प होता है. that will distinguish the आंचल and the body. this is साड़ी नंबर 10. again a beautiful shade. ऊपर में है थोड़ा सा टील काइंड ऑफ कलर है, बीच में है पिंक एंड लास्ट में जो है ग्रे है, ठीक है. साड़ी नंबर, वाह कितना सुंदर लग रहा है. साड़ी नंबर 10, ठीक है. That's the blouse piece of the saree. सभी का लेंथ जो है 6.5 के अराउंड आता है. विड्थ जो होगी इन साड़ियों की ऑलमोस्ट 43 to 44 इंचेस आएगी. नेक्स्ट जो है एक स्काई ब्लू काइंड ऑफ कलर है, ठीक है. दिस इज अ काइंड ऑफ स्काई ब्लू काइंड ऑफ कलर. नॉट एग्जैक्टली स्काई ब्लू नहीं बोलूँगी मैं इसको. ये काइंड ऑफ बहुत सारे शेड होते हैं, देखिए, एंड शेड्स के नाम बहुत अलग होते हैं. सो इसमें जो है ना ये बहुत ज़्यादा स्काई ब्लू भी नहीं बोलूँगी एंड बहुत डिफरेंट कलर है सिंपली. दिस इज साड़ी नंबर 11. दिस इज साड़ी नंबर 11 एंड देखिए कैसा लग रहा है बताइएगा ज़रूर. दैट्स द बॉडी पोर्शन, ठीक है. सो आई विल शो यू. ये हो गया आपका आंचल, बहुत ब्यूटीफुल सा, and that's going to be the entire body. It has a kind of mustard yellow, not exact mustard yellow, but towards okay brownish mustard yellow. Then आपको brinjal color and then this nice pink color is there. तो काफ़ी vibrant and काफ़ी beautiful साड़ी है. Just check out कैसा लगेगा, ये पूरा look कैसा आएगा ज़रूर देखिए आप. So that's going to be the entire look of the saree. I hope you are liking it and that's the blouse piece of the saree, ठीक है. ये इसका blouse piece होने वाला है. and साड़ी नंबर कितना था इसका? इसका साड़ी नंबर था 11. ओके, दिस इज साड़ी नंबर 11.
एक तो ये चल रहा है। अब हम लोग आ गए हैं साड़ी नंबर 12 में, ठीक है। दिस इज साड़ी नंबर 12। ये जो मैंने जो पहन रखा है उसी का ही अलग डिजाइन है, जस्ट चेक आउट। दिस इज साड़ी नंबर 12। इट हैज दिस ब्लू कलर, पिंक कलर एंड peach kind of color on the lower panel and this kind of florals on the top, ठीक है। बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, जैसा कि मैंने बोला है, जो मैंने वियर करा है और इसमें नॉट मच, ओनली मे बी ऑन द ब्लॉक थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है। सो ऑप्शंस आपके पास बहुत है, अगर ये ना मिले तो आपको दूसरा मिल जाएगा, लेकिन आपको यू हैव टू बी लिटिल फास्ट, आपको बुकिंग थोड़ी सी फास्ट करना होगा। सो दैट्स द वे ठीक है। दिस इज साड़ी नंबर 12। ब्लाउज पीस फॉर दिस पर्टिकुलर साड़ी इज गोइंग टू बी दिस इज द ब्लाउज पीस, ठीक है। आप लोगों से कुछ मुझे सलाह लेना है, नीड टू टेक सम आई डोंट नो like what I'm thinking now. I'm thinking to do some live because these are not live, these are like recorded videos, so many people want to see lives also. So I was thinking कि हम live लेके आएंगे, definitely will post prior so that आप जो है सभी लोग पहले से जान जाए। इसका साड़ी नंबर क्या है? इसका साड़ी नंबर है, वेट 13 होना चाहिए, यस 13। सो साड़ी नंबर 13। ये जो है ना एक बहुत सुंदर सा एक ग्रीन का ही एक शेड है, ठीक है। काइंड ऑफ लिटिल नॉट सी ग्रीन भी नहीं बोल सकती हूँ, बहुत मिक्स्ड कलर है, बट इसका मेरे फ़ोन में बहुत अच्छा इसका कलर आ रहा है। एज यू कैन सी काइंड ऑफ सी ग्रीन है ये, इट्स कमिंग रियली सेम कलर ऑन माई स्क्रीन, एटलीस्ट आई कैन सी, ठीक है। सो हाँ, मैं ये बोल रही थी कि आप लोगों को प्रायर इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, नोटिफिकेशन आ जाएगा किस दिन लाइव करने वाले हैं और किस चीज़ का लाइव करने वाले हैं। या तो आप लोग सजेशन दे सकते हैं कि किस साड़ियों का आपको लाइव देखना है, ठीक है। वी कैन डू दैट टू। सो इसका कलर देखिए, ऊपर में जा रहा है एक पीच पिंक काइंड ऑफ कलर, ब्लू, एंड नीचे जा रहा है एक येलो का शेड है, ठीक है। एंड ब्यूटीफुल साड़ी, इफ यू लाइक go ahead and place order for the saree. Saree number 13. This is saree number 13 and that's the blouse piece. Moving to saree number 14 now. ठीक है, ये saree number है 14। ये एक white base के ऊपर है, ठीक है। ये आंचल जा रहा है, that's the आंचल portion, blue, yellow and grey के साथ इसका पूरा flowers में मोटिव बने हुए हैं, I mean clamped die है, and that's going to be the entire body. Beautiful saree. The transition of the colors are just amazing. जहाँ पे कि yellow and blue जहाँ पे mix हो रहा है, the color is so pretty, ठीक है। So बहुत सुंदर कलर है, देखिए कैसा लग रहा है। Okay, that's the entire look of the saree. I hope आप सबको अच्छा लग रहा है। And the blouse piece for this particular saree will be in this blue color, ठीक है। ये बड़ा सुंदर सा blue color है, it's quite beautiful color and the saree number is 14. This is saree number 14. Moving to saree number 15 now. 15 is again the one I am draping, similar saree है ये, ठीक है। This is saree number 15. जो पसंद है you can take that. ये इसकी पूरी साड़ी इस तरीके से जा रही है and the body will be in this block. This is floral and this is kind of बंद एक तरीके का, बड़ा सुंदर लगता है ये भी देखने में। आपको जो पसंद है आप ले सकते हैं। कलर पैटर्न ऊपर का है थोड़ा पीचिश कलर है, बीच में है पिंक एंड देन ब्लू इज देयर फॉर द लोअर पैनल के लिए, ठीक है। ओके, सो दिस इज द वे द साड़ी विल लुक। काफ़ी सुंदर है, एक्चुअली सभी साड़ियाँ बहुत सुंदर है आज की, एंड आई होप आप सबको भी अच्छा लग रहा है, ठीक है। सो दैट्स द वे द साड़ी लुक्स, वेरी वेरी प्रिटी साड़ी, बहुत सुंदर लग रहा है। एंड द ब्लाउज पीस फॉर दिस साड़ी इज गोइंग टू बी दिस इज द ब्लाउज पीस। लेंथ फिट मैंने बता दिया है, साड़ी नंबर 15, ओके। मूविंग टू साड़ी नंबर 16 नाउ। अगेन अ ग्रे बेस के ऊपर साड़ी है, अ ग्रे बेस साड़ी, एंड जस्ट चेक आउट द आंचल पोर्शन। कलर्स देखिए, ठीक है, टील ग्रीन, येलो एंड देन काइंड ऑफ ऑरेंज, ओके। बहुत ही प्रिटी है एंड चेक आउट। इस तरीके की साड़ियों के साथ आपको, मैं मोस्टली जो भी मुझे जो पसंद है,
लाइक बहुत ज़्यादा ना आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, लाइक यू जस्ट बी सिंपल एंड बी लाइक एज यू आर, है ना। एंड ये साड़ियाँ बहुत सुंदर लगती है, एंड इन साड़ियों को पहनने के बाद आपको एक अच्छा सा फील होता है। एंड आई फील कि अगर फैब्रिक अगर कंफर्टेबल हो देन यू फील गुड एंड योर लाइक ये टोटल एंटायर जो आपका मूड होता है वो बड़ा अच्छा हो जाता है सिंपली, ठीक है। सो दिस इज द वे द साड़ी विल लुक। बहुत सुंदर है, इसमें जो इस तरीके से सर्कुलर टाइप में बना हुआ है, एंड दिस इज ब्लाउज पीस ऑफ द साड़ी, एंड इट वाज साड़ी नंबर आई थिंक 16, यस दिस इज साड़ी नंबर 16। मूविंग टू साड़ी नंबर 17 नाउ। दिस इज चीकू कलर बेस के ऊपर एक साड़ी है, साड़ी नंबर 17। अगेन अ ब्यूटीफुल शेड, बहुत ही डिफरेंट शेड है एंड वेरी वेरी ग्रेसफुल साड़ी। ऊपर में ऑरेंज, ग्रीन एंड देन ब्लू, ठीक है। ये तीनों का वो है आंचल, एंड दिस इज द एंटायर बॉडी। देखिए कैसा लग रहा है ना, बहुत डिफरेंट है। लाइक इफ यू वांट टू वेयर समथिंग वेरी वेरी डिफरेंट काइंड ऑफ साड़ी, दीज आर वेरी वेरी अप्रोप्रिएट साड़ी आई विल से। ये साड़ियाँ बहुत स्टाइलिश एंड बहुत क्लासी लुक देता है। This is the way the saree will look, and the beautiful colors. See, the colors are so pretty, and the fabric is amazingly pretty. ठीक है, and that's going to be the blouse piece of the saree. ठीक है, saree number was 17, 1717. Next another white paste साड़ी है, another this is साड़ी number 18. जरा देखिए कैसा लग रहा है, ठीक है। दीज आर नॉट नेचुरल डाई, मैंने पहले ही बोल दिया है ये नेचुरल डाई नहीं है, इस तरह के कलर्स नेचुरल डाई में नहीं होते हैं, बट दीज आर एजो फ्री डाई है। इनमें बहुत ज़्यादा हार्श केमिकल नहीं प्रेफर करते हैं, ठीक है। बट यस दीज आर नॉट नेचुरल डाई। ये जो है ग्रे, देन बड़ा अच्छा सा येलो एंड देन ब्लू, और ट्रांजिशंस आर अमेजिंग। इसमें जो ट्रांजिशन आता है दैट makes look the saree more beautiful, ठीक है। ये पूरे ब्लॉक पैटर्न में है विथ फ्लोरल आंचल, पूरी साड़ी में इस तरीके से आपको ब्लॉक मिलेंगे एंड बहुत स्टाइलिश लग रहा है, ठीक है। ओके, सो नेक्स्ट साड़ी, एंड दैट्स गोइंग टू बी द ब्लाउज पीस ऑफ द साड़ी, ठीक है। ब्लू में है, ये 17 नंबर की साड़ी है, दिस इज 17 नंबर। मूविंग टू साड़ी नंबर 18 नाउ। इट्स अ ग्रे बेस साड़ी। मैं एक बार साड़ी को आपको दिखा देती हूँ पूरी, एंड देखिए, ठीक है। ये आंचल जा रहा है, एंड दैट्स गोइंग टू बी द एंटायर बॉडी। पिंक, येलो, मजेंटा, 3 कलर है, बहुत सुंदर लग रहा है ग्रे के साथ। ग्रे बहुत ही सब्टिल काइंड ऑफ कलर है, उसके ऊपर ये कलर्स ना बहुत अच्छे से खिल के आ रहे हैं, ठीक है। आपको आज बहुत सारा ऑप्शंस मिल रहा है, आपको जो पसंद है आप वो ले सकते हैं, बट यू हैव टू मेंशन द साड़ी नंबर प्लीज, ठीक है। ये हो गया पूरा लुक ऑफ द साड़ी। ब्लाउज पीस फॉर दिस पर्टिकुलर साड़ी विल बी इन ग्रे, ठीक है। ये ग्रे के साथ ही है, एंड इसका साड़ी नंबर को मैं फिर से बता, दिस इज साड़ी नंबर 19। मूविंग टू साड़ी नंबर 20 नाउ। साड़ी नंबर 20 इज द सेम साड़ी but little different pattern. The pattern is different on the aanchal, ठीक है। This is साड़ी number 20. साड़ी number 20, aanchal is here, blue, pink and kind of peach color, and then the entire body has this blocks, ठीक है। आपको अगर floral पसंद है, you can go for floral. If you want to go for something more contemporary, go for this one. Then options are many, and you have to be little quick this time because not many copies are there for each and every saree this time, ठीक है। This is the beautiful saree, and that's going to be the blouse piece. This is saree number, मैं फिर से मेंशन करती हूँ, 20, साड़ी नंबर 20। मूविंग टू साड़ी नंबर 21 नाउ। दिस इज अ ग्रे बेस साड़ी है, काफ़ी सुंदर है। इस तरीके से इसका आंचल जाएगा। कलर पैटर्न्स देखिए, पिंक, येलो एंड नॉट पिंक, दिस इज काइंड ऑफ मजेंटा बोल सकते हैं, है ना। मजेंटा, येलो एंड देन पिंक इज देयर, ठीक है। ये इसका आंचल है, एंड द एंटायर बॉडी विल बी लाइक दिस, ठीक है। सो दिस इज द वे द साड़ी विल लुक। ब्यूटीफुल साड़ी, ब्यूटीफुल बेस कलर के ऊपर है,
and saree number is 21. This is saree number 21, mentioning each and every saree number many times. Do listen it carefully and then place your order. Okay, this is the request. And that's the blouse piece. Okay, saree number 21 and this is saree number 22. Again सेम कलर जैसा मैंने पहना है, इसी का ही सेम कलर है क्योंकि बहुत ज़्यादा सुंदर लगा है। ये इसका आंचल जा रहा है एंड देन दिस इज गोइंग टू बी द, बेटा देख ठीक है ओके। आज एक्चुअली हमारा जो माइक का जो बैटरी है इज गोइंग टू बी डाई वेरी सून, सो इसीलिए मैं उसको पूछ रही हूँ कि भाई ये चल भी रहा है कि नहीं। एंड दिस इज गोइंग टू बी द पैटर्न ऑफ द बॉडी, ठीक है, लाइक पीच कलर, पिंक कलर एंड ब्लू कलर, ठीक है। इस तरीके का बॉडी में पैटर्न, आंचल में पैटर्न है, बॉक्स पैटर्न है एंड बॉडी में ये इस तरीके से ट्रायंगल पैटर्न है, ठीक है। बहुत सुंदर लग रहा है, वाह। ऑल द कलर्स आर सो प्रिटी दैट इट्स रियली वेरी डिफिकल्ट टास्क टू चूज आउट ऑफ these sarees, I'm sure. So this is the way the saree looks. So very very pretty and very classy color combination, and the sarees are obviously, these are very very classy saree. That's going to be the blouse piece. This is saree number 22 and this is the last saree of today's small video. I hope कि आप सबको अच्छा लगा है ये जो हमारा छोटा सा आज का वीडियो था, एंड आई होप कि आप सबको हमारा साड़ियाँ भी बहुत अच्छी लगती है। And thank you so much for watching till the end. Thank you so much for loving our product so much. Thanks a lot. Bye for now. आप सब अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। See you soon. Bye bye.